पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हुई वर्षा ने गोरखपुर और आसपास के क्षेत्र के मौसम के मिजाज को बदल दिया है। ऐसे में जहां सुबह धूप की वजह से गर्मी का एहसास हो रहा है, वहीं शाम ढलते ही सर्द हवाओं ने बच्चों व बुजुर्गों की मुश्किलों को बढ़ा दिया है। ऐसे में जिला चिकित्सालय पर मरीजों की संख्या में तेजी के साथ इजाफा हो रहा है। इस बदलते मौसम में सबसे अधिक बच्चे सर्दी, खांसी व निमोनिया का शिकार हो रहे हैं। जिला चिकित्सालय में डॉक्टर जहां बच्चों का इलाज कर रहे हैं, वहीं उन्हें इस बदलते मौसम से बचाव का उपाय भी बता रहे हैं। देखा जाता है क्या मौसम बदला है। इस संबंध में स्टीवन संवाददाता से बात करते हुए जिला चिकित्सालय के चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर गणेश कुमार गौरव ने बताया। इस समय मौसम में बदलाव के कारण सुबह में धूप हो रही है, गर्मी हो रही है, शाम को हवा चलती है, ठंड हो रही है। इसमें बच्चे को एलर्जी, कफ और फेफड़े में सूजन होने का चांस, मतलब निमोनिया होने के चांस ज़्यादा होती है। इसी में बच्चे को खांसी के साथ साथ बुखार, उल्टी ये सब होना शुरू हो जाता है। तो बच्चे को बचाव के लिए थोड़ा शाम को गर्म कपड़ा पहना के रखना चाहिए और विशेष दिक्कत होने पर तुरंत डॉक्टर से दिखाना चाहिए। गर्म पानी पिलाना चाहिए बच्चे को। अगर बच्चा बाहर की पानी पी रहा है, खा रहा है, तो गर्म खाना, गर्म पानी, गर्म कपड़ा पिलाना चाहिए। शाम को घर में बच्चे को रखना चाहिए, बाहर ज़्यादा नहीं घूमने देना चाहिए, क्योंकि शाम में मौसम कोल्ड हो जाता है, ठंडा हो जाता है। इसलिए इस तरह का बच्चा आते हैं सर्दी जुकाम लेके। ज़्यादातर किस बीमारी अब इस समय तो ज़्यादातर आ रहा है एलर्जिक कफ, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का बच्चा ज़्यादातर आ रहा है, कफ कोल्ड लेके। एलर्जी क्या है सर? क्या एलर्जी यही मौसम के एलर्जी, दिन में धूप हुआ, शाम को ठंडा हुआ, इससे एलर्जी होता है। इससे बचाव? इसका बचाव वही बताया कि गर्म कपड़ा पहने, शाम के टाइम में ठंडी से बचे। हाँ।